ये देखिए जियो का फ़ोन है F220, इसमें स्पीकर नहीं चल रहा है और पॉइंट चेक करने पे पॉइंट बता रहा है। आपको हम दिखा देते हैं। इसमें ये दिक्कत है कि स्पीकर बज नहीं रहा। देखिए मल्टीमीटर में आपको दोनों फेस बताएगा, लेकिन फिर भी काम नहीं कर रहा स्पीकर। अब यहाँ से कोई भी इसमें ब्रेक नहीं है, दोनों का दोनों पॉइंट बता रहा है। आप यहाँ भी चेक करिएगा तो सेम पॉइंट बताएगा। देखिए, और इसमें ये नहीं है कि यहाँ भी बता रहा है और जो यहाँ है दोनों पॉइंट यहाँ भी बताएगा। इसमें एक प्रॉब्लम है कि स्पीकर काम नहीं कर रहा है। यहाँ से भी चेक होगा तो पॉइंट बता रहा है। इसमें फल अब यहाँ ऐसे स्पीकर का हम डायरेक्ट पहले स्पीकर नहीं चेंज करेंगे। इसमें और एक फेस है, ठीक है ना, उस फेस को चेक करेंगे और यहाँ पे हम चेक करेंगे कि कंटिन्यूटी आ रहा है कि नहीं। हमने बीप करेगा मल्टीमीटर। देखिए यहाँ पे ये माइनस हो गया आपका और ये प्लस रहना चाहिए। देखिए यहाँ पे पॉइंट नहीं आ रहा है, यहाँ पे जो है ये प्लस पॉइंट है लेकिन यहाँ पे आ नहीं रहा। तो हम इसको यहाँ से और इसमें जम्फर मार देंगे। हमको लगता है कि 100% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। स्पीकर का जो रिंगर है 100% हो जाएगा। तो देखिए हम अब इस पर जम्फर मारेंगे। तो मान लीजिए यहाँ से हम जम्फर मारेंगे तो लंबा हो जाएगा, इसलिए हम चेक करेंगे कि यहाँ प्लस पॉइंट कौन सा है। देखिए जांच कर लीजिएगा आप लोग भी। और वैसे ही वहाँ से देखिए प्लस पॉइंट है बैटरी का। यहाँ से और यहाँ पे जम्फर मारिएगा और जम्फर मारने के बाद आप स्पीकर लगाकर चेक कीजिएगा। तो देखिए हम जम्फर मार रहे हैं। जम्फर मारने के बाद से आप स्पीकर को चेक कीजिएगा, 100% हो जाएगा। अगर इससे भी नहीं होता है तो आपको ये आईसी चेंज करना पड़ेगा, ठीक है ना। पहले हम जम्फर मार कर चेक कर लेंगे कहाँ से कि ये इसमें ब्रेक है। इसमें जो प्लस पॉइंट है बैटरी का वो यहाँ पे फेस नहीं आ रहा, तो इसलिए हम यहाँ पे अच्छे से मारिएगा क्योंकि माइनस में पॉइंट ना सटे। माइनस में पॉइंट सटेगा तो दिक्कत होगा। आप लोग जम्फर मार कर और देख लीजिएगा, पहले चेक कर लीजिएगा। और यहाँ पर पॉइंट आता है तो आप लोगों को ज़्यादा कुछ नहीं करना है, ठीक है ना। अगर पॉइंट आएगा तो आप लोगों को आईसी चेंज करना पड़ेगा। अगर पॉइंट नहीं आता है तो आप लोग जम्फर मार दीजिएगा, 100% हो जाएगा ये प्रॉब्लम सॉल्व। क्योंकि इसी तरह हम पहले भी मोबाइल बना चुके हैं और ये इस तरह हो गया और इसको भी हम इसी तरह बना रहे हैं। फॉल्ट है तो आप लोग इस तरह कर लीजिएगा तो 100% हो जाएगा। देखिए जम्फर मार दिए फिर भी पॉइंट वो उतना ही बताएगा। देखिए जांच कर रहे हैं, पॉइंट बताएगा, क्लियर है। देखिए इसकी कोई दिक्कत नहीं है। पॉइंट का केवल पावर सप्लाई वहाँ पे नहीं जा रहा था, इसलिए ये प्रॉब्लम आ रहा था। ये स्पीकर लगा ले और इसको ऑन करेंगे। आप लोग ऑन करके सुना देते हैं। आप लोग भी जानते हैं खुलने में थोड़ा टाइम लगता है। देखिए हम मोबाइल ऑन कर लिए हैं, आप लोगों को चेक करके हम दिखा देते हैं। स्पीकर काम कर रहा है, बज भी रहा है। देखिए आपको हैंड फ्री करके भी दिखा दे रहे हैं। देखिए
काम कर रहा है ना, इस तरह आप लोग कर सकते हैं। 100% आपका हो जाएगा, इसमें ये नहीं है कि नहीं होगा। इस तरह आप लोग कर सकते हैं। देखिए लाइव आपको दिखा रहा है, ठीक है। अगर ये हमारा वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए कि जब भी हम वीडियो अपलोड करें आपके पास तुरंत पहुंच जाए।